नमस्कार फ्रेंड्स, आज हमारे पास ये बोस का सिस्टम आया है। मिनी ब्लूटूथ स्पीकर है जो कि इसका मॉडल है बोस साउंड लिंक कलर 2। बोस साउंड लिंक कलर 2। तो इसको ओपन कैसे करेंगे देखेंगे। और ये वाटर डैमेज है, इसमें देखते हैं। इसको पहले तो ओपन करते हैं, ओपन में क्या क्या प्रॉब्लम आएगी। तो सबसे पहले तो हमें ये रबड़ है ऊपर की, ये हटा लेनी है। तो सबसे पहले ये रबड़ हटा लेनी है यहाँ से। यहाँ पर जो देख पा रहे हैं ये कवर है, इसको हल्का सा यहाँ से प्रेस करेंगे तो यहाँ लॉक है, तो ये होगा तो ये अलग हो जाएगा। और उसके बाद देख रहे हैं कि इसमें कहीं पेच वगैरह नहीं है अभी भी। तो इसकी जो ये रबड़ है, ये रबड़ है जो ये पूरा ऐसे इस तरह से उतारना है। इस तरह से उतार लेना है। देख पा रहे हैं ये अलग हो गया है। तो अब जो है यहाँ पर एक कुछ पेच दिए हुए हैं, इसके अंदर ये खोल लेने हैं। तो इसके लिए स्टार स्क्रू ड्राइवर चाहिए, स्टार वाला स्क्रू ड्राइवर चाहिए। तो इसमें ये सारे खुल जाएंगे पेच। तो ये हमने सारे स्क्रू खोल लिए इसके। तो ये हो गया बाहर। ये वाटर डैमेज था, इसके अंदर देख पा रहे हैं सारे में पानी पानी आया हुआ। वाटर प्रूफ बताते हैं इससे, कहाँ से वाटर प्रूफ है। इसमें जो पानी गया हुआ था इसको हम थोड़ा हीट कर रहे हैं ताकि पानी ड्राई हो सके। अच्छे से हमने इसे हीट कर दिया है।
अब इसकी वोल्टेजेस वगैरह चेक करते हैं बैटरी पे कि बैटरी पे वोल्टेज आ रही है या नहीं आ रही है। इसकी बैटरी बिल्कुल डिस्चार्ज पड़ी है। बैटरी बिल्कुल डिस्चार्ज पड़ी है, इसका मतलब हो सकता है बैटरी सर्किट अभी ठीक हो। इसके कनेक्टर पे भी जो कार्बन है हम उसे भी साफ़ कर लेते हैं। कनेक्टर पे कार्बन आ रहा है और दोनों साइड से कर लेते हैं इसको क्लीन। अच्छे से इसको रिट्रेजर से भी थोड़ा क्लीन कर लेना चाहिए ताकि इसमें थोड़ा कार्बन ना रहे।
तो इसको अब चार्जिंग पे लगा कर देखते हैं पर देख पा रहे हैं ये ऑन हो गया हमारा। तो चार्जिंग अब ये होने लगी है, 3.7 वोल्ट आ रहे हैं। चार्जिंग पॉइंट पे, इसकी बैटरी पॉइंट पे ये 3.7 और यहाँ लाइट भी ब्लिंक करने लगी है, तो इसका मतलब चार्ज होने लग गया है ये। तो ये रिपेयर हो गया है। एक बार इसे ऑन करके देखते हैं। Battery 5. तो ये हमारा ये ओके हो गया है, ये ब्लूटूथ काम करने लग गया है। Redmi Note 10T 5G. Mobile device not found. Ready to connect. वर्किंग हो गया ये। तो ओपन करना तो हमने दिखा दिया, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, ताकि ऐसी वीडियो और भी हम डाल सकें। धन्यवाद। ये हमारा रेडी हो गया सिस्टम। कौन गाना